ग्रीस में रोड्स और बाकी द्वीपों पर लगी आग से बहुत तबाही हुई है। हर दिन जंगल में आग लगने की दर्जनों नई घटनाएं हो रही हैं। सरकार को आशंका है कि जल्द राहत नहीं मिलने वाली है। बड़े स्तर पर इलाके खाली कराने पड़े। ग्रीस में कभी इतने बड़े पैमाने पर लोगों को घर नहीं छोड़ने पड़े थे। करीब से वो मंजर धरती पर नरक जैसा था। सच कहूं तो बहुत आग लगी थी। ग्रीस बढ़ते तापमान की नई लहर का सामना करने की तैयारी कर रहा है। रोड्स और कोरफू जैसे लोकप्रिय पर्यटक द्वीप आग से घिरे हुए हैं।